रुको, स्किप मत करना, आप यकीन नहीं करोगे ये सड़क कैसे बन रही है। ये देखो दोस्तों, भारी बारिश की वजह से हमारे माइंस का रास्ता पूरी तरह खराब हो गया था, लेकिन अब देख रहे हो जेसीबी फुल पावर में काम कर रहा है। एक एक मूव इतना स्मूथ है कि देखने में ही मजा आ रहा है। सच में इतना क्लीन और सेटिस्फाइंग काम आपने शायद ही पहले देखा होगा। जरा ध्यान से देखो कैसे जेसीबी पूरा रास्ता स्टेप बाय स्टेप परफेक्ट बना रहा है। अगर आपको भी ये काम सेटिस्फाइंग लग रहा है तो कमेंट में जरूर लिखो। स्मूथ वर्क और ऐसे ही रियल माइनिंग और हैवी वर्क वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।